तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि फैन की आवाज कितनी ज्यादा आ रही है। ये बैकग्राउंड नॉइस में बहुत ही ज्यादा खराब लग रही है। तो मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक में इस बैकग्राउंड नॉइस को बिल्कुल रिमूव करके दिखाऊंगा। तो अभी आप लोग देख सकते हैं 1 2 3। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि ये जो बैकग्राउंड नॉइस है वो बिल्कुल खत्म हो गई है और मैंने अभी तक फैन भी नहीं बंद किया है और मेरा फैन अभी भी चल रहा है। तो मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। तो अभी आप लोग देख सकते हैं ये है पहले वाली आवाज और ये है अब वाली आवाज। तो आप लोग देख सकते हैं कि इसमें कितना ज़्यादा डिफरेंस आ चुका है। तो ये सिर्फ आप लोग एक क्लिक में कर सकते हैं। तो आप लोग इस वेबसाइट पर आ जाना होगा जिसका नाम है podcast.above.com एनहेंस। और इसके बाद आप लोग जिस भी वॉइस को यहाँ पर डालकर जिसकी वॉइस क्लीन करना चाहते हैं उसको सिंपली से यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। तो ये देख सकते हैं हमारी जो वॉइस है वो सिंपली से यहाँ पर आ चुकी है। अब हमें सिंपली से डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है और ये देख सकते हैं